الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق اللہ العلی العظیم. میرے دوستو, پردہ نشین میری مائیں اور بہنیں, دو ہفتے پہلے امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک باب قائم کیا تھا دعا کے بارے میں, تو اس پر بات چل رہی تھی کہ دعا کے اندر دعا کس طرح کرنی چاہیے, کن الفاظ کے ساتھ کرنی چاہیے. یہ بات آپ لوگوں کو یاد ہوگی کہ میں نے یہ بیان کو آدھا رکھا تھا, تو آج سوچا کہ اسی پر بات کر دی جائے, بات مکمل ہو. حدیث پاک میں آتا ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, طبرانی شریف کی حدیث ہے, کہ جو آدمی یہ کلمات پڑھ لے, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, ایک سینٹنس ہو گیا. دوسرا, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, چوتھا کلمہ. پھر تیسرا سینٹنس, لا الہ الا اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ. یہ تین ہیں, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, دوسرا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, تیسرا لا حول ولا قوۃ الا باللہ. اگر کوئی آدمی یہ دعا پڑھے, پھر اس کے بعد جو بھی دعا کرے اللہ اس کی دعا کو قبول کر لیتا ہے. ایک آدمی تھے, بہت ہی غریب لوگ تھے. میں نے سمجھایا تھا آپ, اسی پر سے بات چل رہی تھی کہ غریب آدمی تھا, وہ اپنے بچے کو حافظ بنانا چاہتا تھا, تعلیم دینا چاہتا تھا, لیکن پیسے نہ ہونے کی وجہ سے وہ باپ اپنے بچوں کو تعلیم نہیں دے سکا. تو بچے نے اپنے باپ کی خدمت کے لیے مزدوری کام شروع کر دیا. شام کو جب اجرت لے کر, ویجز لے کر گھر پہنچا, تو مجھے شرم آتی تھی اس بچے کو کہ میں باپ کے ہاتھ میں چھوٹی سی رقم دوں, تھوڑے سے پیسے ہیں پورے دن کے کمائی کے, تو مجھے شرم آتی ہے کہ میں باپ کے ہاتھ میں دوں. تو اس نے یہ پیسے باپ کے تکیے کے نیچے رکھ دیے, باپ کے پیلو کے نیچے رکھ دیے. باپ اپنے بیٹے کے اس کام سے واقف تھا کہ میرے بیٹے نے اس طرح کیا ہے. بس اس نے پیسے باپ نے دیکھے پیلو کے نیچے کے بیٹے نے رکھے ہیں, فوراً باپ نے دعا کی, اللہم ارزق ابنی القرآن, اے اللہ
मेरे बेटे को कुरान का आलिम बना, कुरान वजअलहु मिन अहले, और कुरान पर अमल करने वाला बना। अल्लाहुम्मा ज़ुक इब्नी अल कुरान, ए अल्लाह मेरे बेटे को कुरान का हाफिज बना और कुरान पर अमल करने वाला बना। सो ये सिलसिला चलता रहा, बेटा मजदूरी करता रहा, बाप की दुआ भी जारी रही। मालूम होता है माँ बाप की दुआ जो है कभी न कभी काम कर लेती है, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, या एक साल बाद, पांच साल बाद बाप की दुआएं काम आती है। हमेशा याद रखना, अल्लाह ताला माँ बाप की दुआ को रद्द नहीं करता। यहां पर देखो बच्चे मजबूरी करता है, 20 साल हो गए उसको बच्चे को जी, अब 20 साल के बाद उस बच्चे की मुलाकात शहर के बहुत बड़े मुफ्ती साहब से हुई। मुफ्ती साहब ने उसके चेहरे को देखा और देखकर मालूम किया कि ये लगता है ये लड़का बड़ा क्लेवर है, बहुत ज्यादा। मुफ्ती साहब ने पूछा उस लड़के से, क्या करते हो? लड़के ने बताया, बस मजदूरी करता हूं, बाप गरीब है, बाप के पास पैसे नहीं है, तो मैं मजदूरी कर करके पैसे किसको देता हूं? बाप को देता हूं। मुफ्ती साहब ने कहा कि क्या हफ्ते में एक दिन आप पढ़ाई का निकाल सकते हैं, एक दिन पढ़ाई के लिए आ सकते हैं? लड़के ने कहा, दिल दिल में सोचा, ये मेरे मां बाप, मेरे बाप की दुआ नित्याएं कबूल हो रही है। अब लड़के ने हफ्ते में एक दिन मदरसा जाना शुरू किया 20 साल की उम्र। अब जाता रहा एन मुफ्ती साहब के पास बैठता रहा, हाफिज भी बन गया और तफसीर पढ़ने लगा। उसने तफसीर में, कुरान की तफसीर में PhD कर ली, बहुत बड़ा मुफस्सिर बन गया। एंड उसने एक बहुत बड़ा मकाला लिखा कुरान के ऊपर, तफसीर के ऊपर। और जब अपने उस्ताद के पास गया तो आंखों से आंसू जारी हो गए। असातिजा ने पूछा, उस्ताद ने पूछा, आपने तो बहुत जबरदस्त लिखा है मकाला, मकाला कहते हैं इसको कुरान के ऊपर PhD करने के बाद। हम यहां बैठे हुए हैं, आप परेशान क्यों, रोटे क्यों? उसने जवाब दिया कि मैं छोटा था, मेरे बाप के पास पैसे नहीं थे, मैं पैसे कमा करके अपने बाप को देता था, मेरे बाप की दुआएं थी मेरे साथ, वो दुआएं, मेरे बाप तो इंतकाल कर गए, आज होते तो देख लेते कि अल्लाह पाक ने मुझे हाफिज भी बनाया और कुरान का बड़ा आलम बनाया, बड़ा आलम, जिसको हम कहते हैं कि बहुत बड़ा मुफस्सिर। मालूम होता है कि अपने बच्चों के लिए दुआएं करते रहना चाहिए, कभी भी अपने आप को बेनियाज नहीं समझना चाहिए। हम हर वक्त अल्लाह के मोहताज है, कौन सी घड़ी हो, कब हो और दुआ कबूल हो जाए। याद रखो कायनात की सारी मखलूक अल्लाह की मोहताज है, अंतुमुल फुकरा, या अय्युहन नास अंतुमुल फुकरा व इलल्लाह, तुम लोग फकीर हो अल्लाह के सामने, वल्लाहुल गनी, और अल्लाह ताला गनी है, वो किसी का मोहताज नहीं है। अल्लाहुस समद का यही तर्जमा है, हम सब उसके मोहताज है, वो किसी का मोहताज नहीं है, ये तर्जमा है अल्लाहुस समद का। बाज लोगों ने इसका तर्जुमा किया अल्लाह उस समत, अल्लाह की जात जो है, अल्लाह की जात बहुत
अनबेली है, अनबेली है संस्कृत, संस्कृत जबान में यह लफ्ज बोला। अनबेली का माना है आशिक तरकता रहे, माशूक उसकी तरफ नजर भी न करे। अल्लाह अल्लाह दुआ कर ले, तरकता रहे आशिक, तरकता रहे लेकिन माशूक उसकी तरफ तवज्जो भी न करे। उसको किसकी जरूरत है, सारे उसके मोहताज है और वो किसी का मोहताज नहीं है। लेकिन अगर इंसान मांगता रहेगा तो अल्लाह ताला उसकी तरफ मुतवज्जी होता है। यही हय्युल कय्यूम है। वालिदैन को चाहिए कि अपनी औलाद के लिए दुआ करें। और मैंने ये बात पहले कही थी कि नफल हो, सुन्नत हो, फर्ज हो, अत्तहियात और दुरूद इब्राहिम और दुआ के बाद अखीर में अपनी औलाद के लिए दुआ करनी चाहिए। रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रत आयुनी व जअलना लिल्मुत्तकीन इमामा। साथ साथ में अजान हो जाए तो अजान और इकामत के दरमियान भी दुआ कबूल होती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, ला यरुद्दु दुआ बैनल अज़ान वल इकामा। अल्लाह कभी भी दुआ को रिजेक्ट नहीं करता अजान और इकामत के दरमियान में। समझे, मर्द औरत सबके लिए। जब अल्लाह ताला दुआ ही रिजेक्ट नहीं करता, नबी का फरमान तो सच्चा है ना, तिर्मिज़ी शरीफ में है, ला यरुद्दु अद्दुआ बैन अल अज़ान वल इकाम। इसी तरह रात का आधा हिस्सा गुजर जाए और अगर कोई आदमी उठता है और रब से दुआ करता है तो उसकी दुआ उस वक्त भी कबूल हो जाती है। आधी रात से लेकर सुबह साबिक तक, फजर की नमाज शुरू होने के वक्त तक, जुमा के दिन असर की नमाज से लेकर मगरिब के दरमियान दुआ कबूल होती है। ये इमाम आजम इमाम अबू हनीफा फरमाते हैं। जमजम का पानी पीते जाओ, दुआ करते जाओ, अल्लाह ताला अरफात के दिन में भी दुआ कबूल कर लेता है। इसी तरह रमजान में रोजाना दो सुबह शाम रात में दुआएं कबूल होती। जिलहिज्जा के पहले 10 दिन गुजरे हैं, उसमें भी दुआएं कबूल होती है। खास दुआएं अल्लाह ताला कबूल कर लेता है। लेकिन शर्त यह है कि लुकमा हराम का ना हो, लुकमा हलाल का हो। अगर आदमी हराम का खाना खाए, चाहे वो पूरा रमजान दुआ करता रहे, उसकी दुआ कबूल नहीं होती। याद रखो, हमेशा चलते फिरते दिल दिल में चुपके से भी दुआ कर सकते। वज़कुर रब्बका फी नफ्सिका तदर्रुआ व खुफिया, अपने दिल दिल में दुआएं करते रहो आजीजी के साथ। अल्लाह कहता है उदउ रब्बकुम तदर्रुआ, तवाजु के साथ, आजीजी के साथ दुआएं करनी चाहिए। लेकिन एक बात जरूर याद, इस सब काम की बातें बतला रहा हूं, एक बात जरूर याद रखिए, दुआ करने से पहले कोई नेक अमल जरूर करो। मसलन सदका करो कि भाई मुझे आज दुआ करनी है, तौबा करनी है, दुआ करनी है अपने लिए, अपने गुनाह काम के लिए। बस कुछ सदका कर दो, पाउंड, 2 पाउंड, 3 पाउंड, 4 पाउंड, जो भी हो सके। और या तो भूखे कोई कोई फकीर है खाना खिला, या फिर नफल नमाज पढ़ लो 2 रकात, जिसको हम सलातुल हाजत कहते हैं, या कोई नफल रोजा रख लो। नाउ कोई भी मुसीबत आती है तो अपने इस अमल का वास्ता देकर दुआ करो। हाँ, कोई भी, जैसे मिसाल के तौर पर वो 3 आदमी गार के अंदर में छुप गए थे, छुप नहीं गए, वो ब्लॉक हो गए थे, पानी बरसात बारिश से बचने के लिए अंदर केव के अंदर गए तो ऊपर से तो बड़ा रॉक आया, मुंह बंद हो गया, ये तो अंदर में ब्लॉक हो गए। न किसी को बाहर का पता, ये तो अंदर कह रहे हैं हम तो मर जाएंगे, कोई है भी नहीं किसको बताए, इतना बड़ा पहाड़ का रॉक कैसे हटाएंगे।
तो तीनों ने अल्लाह से अपनी जिंदगी का नेक अमल पेश किया। एक ने कहा अल्लाह मैंने माँ बाप की खिदमत बड़ी की है, अगर तुझे पसंद हो तो मेरे उन माँ बाप की खिदमत के सदके पत्थर को हटा दे। तो थोड़ा हट गया ऑटोमेटिकली। दूसरे ने कहा ए अल्लाह मेरी कजन के साथ मैं जिना के लिए तैयार था, लेकिन तेरे खौफ की वजह से मैंने इसको छोड़ दिया, जिना नहीं किया। अगर मेरा यह अमल तुझे पसंद है तो फिर यह ब्लॉक हटा दे। फिर आटा हट गया। और तीसरे ने कहा, यह बुखारी शरीफ में है तो सही हदीस है, तीसरे ने कहा अल्लाह पाक मेरे यहां एक मजदूर काम करता था, लेकिन क्या हुआ वो पैसे छोड़ के भाग गया। अब उसके पैसे मैंने इन्वेस्ट किए और बहुत बकरियां बन गई, बहुत ऊंट और गाय बन गई। एक दिन वो आया, सालों के बाद मैंने उसको कहा ये सब तेरा है। उसने कहा मेरा कैसे? मैंने आप पैसे वेजेस छोड़ के गए थे, उसको इन्वेस्ट करके हमने ये सब, फिर मार बढ़ाया बढ़ाया बढ़ाया, ये सब तेरा है। अल्लाह मैंने ये काम अगर तेरे लिए किया है तो पहाड़ से रॉक को हटा दे। हट गया, दोनों तीनों निकल गए। देखा हजरत जी, मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं नेक काम का वास्ता देकर दुनिया में पहाड़ के ऊपर से रॉक हट सकता है, नेक काम का वास्ता देकर अल्लाह जहन्नम को भी हटा सकता है। समझे, जहन्नम से आदमी बच जाता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई दुआ करना हो तो नेक काम करके दुआ करो अल्लाह से। एक बात और जरूर याद रखें, दुआ के वक्त वुजू कर ले तो अच्छा है, इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीना, यानी बातिन भी पाक कर ले, तौबा भी करे, और वो युहिब्बुल मुतहिरीन, जाहिर भी पाक कर ले। अगर इसे जाहिर पाक हो गया बातिन पाक हो गया तो यकीनन। लेकिन आजकल क्या मसला है कि दुआ कबूल नहीं होती छोड़ देते, लगे नहीं रहते कि चलो अभी नहीं तो बाद में, फिर में, फिर करता ही रहता है, करता ही रहता है, छोड़ता नहीं बार बार। अब क्या हुआ, एक हमारे बंदे ने सुनाया, बीवी ने घर से निकाल दिया तो फिर ऐसी दुआ की उसने, सुबह में दोपहर में शाम में करता रहा, बोलते उसने खुद मुझे बुला लिया। देखा ये चीज, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं मुझे दुआ कबूल होने की फिक्र नहीं है, मुझे दुआ कबूल होने की फिक्र नहीं है, मुझे सिर्फ दुआ मांगने की फिक्र है। किसकी फिक्र है? दुआ मांगने। इसलिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है जब कोई मुसलमान खुदा से कुछ मांगने के लिए हाथ उठाता है अल्लाह की तरफ तो अल्लाह उसका सवाल पूरा कर देता है, उसकी मुरादें पूरी हो जाती है, या खुदा उसके लिए मांगी हुई चीज को कयामत के दिन जमा कर देता है। चलो तूने मांगा है ना, कासल कोठी मांगी है तूने, लेकिन तेरे लिए मुनासिब नहीं है दुनिया में, तो नमाज भी छोड़ देगा कोठी में, ऐसा कर मैं तेरी कोठी आखिर में बना देता हूं। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। इसलिए कि कयामत के दिन फरमाते हैं खुदा अल्लाह पाक एक बंदे मोमिन को बुलाएगा, आओ इधर मेरे पास, और उसको अपने सामने खड़ा करके पूछेगा ए मेरे बंदे मैंने तुझे दुआ करने का हुक्म दिया था और ये वादा किया था कि तेरी दुआ कबूल करूंगा, अन्नी अस्तजीबु लकुम, मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूंगा। तो क्या तूने दुआ मांगी थी? वो कहे हां बहुत सारी मांगी थी। अल्लाह फरमाएंगे मुझसे जो तूने मांगा है वो तो कबूल है, क्या तुमने फुला दिन ये दुआ नहीं की थी? हां मैंने की थी।
तो मैंने तेरा रंज दूर कर दिया, तेरा गम दूर कर दिया, घर में बीमारी आने वाली थी वो मैंने दूर कर दी, और कोई परेशानी रास्ते में एक्सीडेंट होने वाला था मैंने दूर कर दिया, दुनिया में भी किया। अब अल्लाह कहेगा वो सारी दुआएं तो मैंने दुनिया में कबूल कर ही ली और मैंने तुझे आजाद कर दिया, और फुला दिन में तूने फिर दुआ की थी परेशानी की हालत में, अल्लाह मुझे माफ कर दे, मेरी मुसीबत दूर कर दे, मेरे गमगीनी को दूर कर दे। वो कहेगा बेशक परवरदिगार, अल्लाह फरमाएंगे मैंने उस दुआ के एवज में जन्नत में तेरे लिए बहुत सारी नेमत रखी हुई है, जा देख ले। ये अल्लाह कयामत के दिन बार बार कहेगा कि अल्लाह तबारक व ताला कि मैंने बहुत कुछ मांगा, ये सारा तेरे लिए जन्नत में है, जा देख ले। दुआ भी पहले अपने लिए फिर दूसरों के लिए मांगनी चाहिए, पहले अपने लिए अल्लाहुम्मा फिरली वली वालिदैया, अपने लिए मांगनी पहले फिर वालिदैन के लिए, अल्लाहुम्मा फिर लना, ए अल्लाह हमारी मगफिर फरमा, वलिल मोमिन, फिर उसके बाद मोमिन आ गए जो दुनिया में, जो दुनिया में ईमान लाए। यही दुआएं अल्लाह पाक ने हमें सिखाई है कुरान करीम में। एक बहुत मालदार आदमी था, बहुत ज्यादा, और बहुत बड़ा शराबी भी था, तकब्बुर भी था उसके अंदर, बहुत नामचीन जिसको कहते हैं ना मशहूर ड्रगिया, मशहूर ऐसा कहते हैं ना, मशहूर है, बहुत मशहूर है सब जगह। तो दौलत का नशा इतना था कि तकब्बुर था हर वक्त, उसकी मजलिस में हर वक्त वही उनके फ्रेंड्स बैठे बैठे पीते रहते थे, शराब का दौर चलता था। एक दिन क्या हुआ, मजलिस कायम हुई, एंड ही इनवाइटेड फ्यू फ्रेंड्स टुवर्ड्स हिज गैदरिंग टू ड्रिंक वाइन एंड कबाब, दो चीजें। अपने गुलाम से कहा चलो इधर आओ, ये चार दिरहम लेके जाओ, कहां जाओ, बाजार से उन मेहमानों के लिए अब फल फ्रूट खरीद के लाओ। जो मेहमान आए ना हमारे यहां, पहले तो उन्होंने बहुत सबने मिलकर के ये काम किया, और अब उसके बाद खाने का वक्त आया, बेटे को भी कहा, और आखिर में गया बेटा तो जस्ट टू शो द फेस। अब बाजार में ये चार दिरहम लेकर जा रहा था, रास्ते में उस गुलाम की मुलाकात हो गई एक बहुत बड़े नेक बुजुर्ग से, हो गई, उसका नाम था मंसूर बिन अम्मार रहमतुल्लाह, बड़ा मुस्तजाब दावत आदमी था, जब भी दुआ करता तो अल्लाह उसकी दुआ को कबूल कर लेता था। गुलाम ने उससे कहा, चूंकि वो मंसूर बिन अम्मार ऐलान कर रहा था जो मुझे चार दिरहम देगा, वो बुजुर्ग ऐलान कर रहे थे, उसको लिए मैं चार दुआ करूंगा। कितनी दुआ करूंगा? चार। मेरे पास चार दिरहम नहीं होंगे, समझे, चार दुआएं करूंगा। गुलाम ने वो चार दिरहम निकाल लिए तो उसको तो जरूरत ही दुआओं की, ये तो मुस्तजाब दावा था, ये बंदा तो फौरन दुआ कबूल हो जाती। सो ऐसे लिए निकाले और उसके हाथ में दे दिए। मंसूर बिन अम्मार ने कहा बताओ कौन सी चार दुआ करूं, तेरे लिए कौन सी चार दुआएं करूं। गुलाम ने कहा पहली बात, मेरा आका, मेरा मास्टर शराबी कबाबी है, बहुत संग दिल है,
दुआ कीजिए कि मेरी उससे जान छूट जाए, मेरी क्या हो जाए, जान छूट जाए। उसके बाद दूसरी ये है, अब मैंने चार दिरहम तो आपको दे दिए, वापस जाऊंगा तो मुझे पूछेंगे तो अल्लाह मुझे इस चार का नेमुल बदल भी दे दे, दूसरी दुआ कर दूं। चार तो मैंने दे दिए, इसका क्या मुझे मिल जाए नेमुल बदल। कुछ लेके आओगे तो कुछ लेके जाओगे, है ना, नेमुल बदल। तीसरी दुआ, मेरा आका मास्टर जो बड़ा शराब पीता है, आप दुआ कर दीजिए कि वो शराब से बच जाए, गानों से बच जाए, शराब की महफिलों से बच जाए, गुनाह से बच जाएगा। एंड चौथी, अल्लाह ताला मुझे भी आपको भी और सारी कौम को माफ कर दे, अल्लाह पाक ऐसी दुआ कर दो। देखो कितनी सब की फिक्र की उसने, चार दिरहम देकर अपने भी और सारी उम्मत की फिक्र की, यहां तक के उस्तादों की भी, उलमा की भी। कितनी दुआ होगी, चार दुआ हो गई ना, चार दुआ हो गई। गुलाम जब वापस आया, अब तो चार दुआ तो हो गई, मंसूर बिन अम्मार ने गुलाम के लिए दुआ तो कर दी। गुलाम जब वापस आया तो मालिक ने देखते ही उसे डांटना शुरू किया, कब से गया था, अभी आया, सुबह गया था, शाम में आया और फल भी नहीं लाया। जवाब में गुलाम ने मंसूर अपने आका से कहा, ऐसा वाकया हो गया। गुलाम की वजाहत सुनकर मालिक थोड़ा ठंडा हो गया। थोड़ी देर के बाद बोला, बताओ कौन सी दुआ तूने करवाई चार दिरहम में। उसने कहा, मैंने यूं कहा था, मेरे लिए दुआ करो कि उसकी गुलामी से मैं छूट जाऊं, आपकी गुलामी से। मालिक ने, जाओ तुम आजाद, एक दुआ कबूल हो गई, तुम आजाद जाओ। दूसरी दुआ गुलाम ने बताया, चार दिरहम में और कुछ मिल जाए मुझे भी नेमुल बदल, तो मालिक ने फिर कहा, इन चार के बदले में मैं तुम्हें 4000 देता हूं। दूसरी दुआ भी कबूल होगी। ये कोई आसान काम नहीं है, अल्लाह ताला ने उसके दिल को नरम, उधर दुआ कबूल हुई, इधर दिल नरम हुआ, ये चीज असल है। तीसरी दुआ गुलाम ने बताया कि अल्लाह ताला मेरे आका को शराब से तौबा की तौफीक दे। तो मालिक ने सर झुकाया, आंखों से आंसू आ गए, फिर उसने शराब के बर्तनों को हटाया, तोड़ना शुरू किया और उसने पक्का इरादा किया कि आज से मैं तौबा करता हूं, जिंदगी में कभी शराब नहीं पीऊंगा। तीसरी दुआ भी कबूल। अब चौथी दुआ कौन सी थी, गुलाम ने बताया कि अल्लाह ने मुझे और आपको और शेख मंसूर बिन अम्मार उनको भी और हमारी सारी कौम को अल्लाह ताला माफ फरमा। मालिक ने कहा, इस मामले में मुझे पता नहीं है कि अल्लाह ने माफ किया या नहीं किया, ये तो अल्लाह का काम है। जब वो बादशाह, वो शराबी मालिक रात में सोया तो उसको ख्वाब में बशारत दे दी गई कि चौथी दुआ भी तेरी कबूल हो गई, तेरी भी मगफिरत, वो तेरे गुलाम की भी और जिन जिन के लिए दुआ करवाई सब की मगफिरत होगी। अल्लाह, कभी कौन सी दुआ किसके लिए कबूल हो जाए पता नहीं चलता, इसलिए कबूलियत के जो खास खास अवकात है उसमें बैठ करके दुआ करनी चाहिए, खास करके अजान और इकामत के दरमियान में। चलो एक बात और बताओ काम की। सहाबे किराम ने पूछा, या रसूल अल्लाह, अजान इकामत के दरमियान कौन सी दुआ करें, कौन सी दुआ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, ये दुआ मांगो, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल अफ्वा
वल्आफिया फि दुनिया वल्आखिरा। देखा अजान इकामत के दरमियान अल्लाहुम्मा इन्नी, कसरत से मांगो, खूब पढ़ो इसको, इसमें सब कुछ आ गया, दुनिया भी आखिरत भी कब्र भी सब आ गया। या ये दुआ बड़ी जबरदस्त है, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल अफ्वा वल आफिया। जैसे शबे कदर के बारे में हजरत आयशा ने पूछा, या रसूलल्लाह अगर मैं शबे कदर देख लूं तो कौन सी दुआ करूं, तो नबी सासन बतलाया था अल्लाहुम्मा इन्नका अफुवन तुहिब्बुल अफ्वा फाफु अन्नी, अल्लाहुम्मा इन्नका अफुवन। इसी तरह यहां पर अल्लाह के नबी ने कहा यह दुआ करो, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल अफ्वा वल आफिया फि दुनिया वल आखिरा। ये है एक और अजीब बात है कि सबसे ज्यादा बड़ी दुआ कौन सी है। दुआएं तो बहुत सारी है, फरमाया सबसे जामे, जामे का क्या माना, जिसके अंदर में सब कुछ दाखिल हो जाए। कुरान में है वो रब्बना आतीना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार। उसके बाद रब्बना हबलना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता आयुनिन व जअलना लिलमुत्तकीन इमामा। ये बात तो आ गई। अब एक और बताता हूं, शायद आपको याद रहे न रहे, यह है लिखी हुई बात रूहुल मानी में। रूहुल मानी में अल्लामा महमूद आलूसी बगदादी ने तफसीर लिखी है कुरान की अरबी में, बहुत जिल्दों में, सबसे बड़ी तफसीर है। मेरे शेख हर वक्त इसी तफसीर का हवाला देते थे, उसमें लिखकर अल्लामा आलूसी ने, जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों को माफ कर दिया, कुएं में डाला, बेच दिया सब कुछ, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों को माफ कर दिया और यूं कहा, आज तुम पर कोई क्वेश्चन नहीं है, ऐलान कर दिया। अब अल्लाह ताला ने मेरे भाइयों को माफ कर दिया, और अंबिया अलैहिस्सलात वस्सलाम तो बहुत ज्यादा रहमदिल होते हैं, मैंने तो माफ कर दिया मेरे भाइयों को, अबू के पास गया, अबू तुम भी माफ कर दो ना, याकूब अलैहिस्सलाम के पास गया, अबू तुम भी मेरे भाई को माफ कर दो, क्योंकि वो भी तो भाई थे, लेकिन दो माँ थी, यूसुफ अलैहिस्सलाम बिन्यामिन की माँ अलग थी और दूसरे 10 भाई की माँ अलग थी। ये तो याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, सौफा अस्तगफिरु लकुम रब्बी, मैं बहुत जल्द मेरे रब से उनके लिए इस्तगफार करूंगा, इन रब्बी इन्नहू हुवल गफूरुर रहीम, बहुत बड़ा मगफिरत करने वाला, रहम करने वाला। याकूब अलैहिस्सलाम अब किबले की तरफ चेहरा करके तहज्जुद में खड़े हो गए दुआ करने के लिए, और यूसुफ अलैहिस्सलाम उनके पीछे और सारे भाई उनके पीछे दुआ कर रहे। अब कितने उसमें, दो तो नबी है, यूसुफ अलैहिस्सलाम भी नबी है और याकूब अलैहिस्सलाम भी, दूसरे उनके बेटे, दुआ कर। रोजाना तहज्जुद में दुआ करते थे 20 साल तक। कितने साल भाई, 20 इयर्स तक दुआ की तहज्जुद में, ए अल्लाह मेरी बेटों को माफ कर, माफ कर, माफ कर, लेकिन अल्लाह की तरफ से कोई जवाब नहीं है। नबी है ना, नबी है, मैं और तुम तो कुछ भी नहीं, हम तो कभी मांगते कभी नहीं मांगते, फुर्सत मिली तो मांग लिया, नहीं मिली तो छोड़ दिया, टाइम ही नहीं है ना, हम तो खाना पीना सब मिलते हैं, अल्लाह से क्या मांगने आप, टाइम ही नहीं है मांगने का। याकूब अलैहिस्सलाम
याकूब अलैहिस्सलाम 20 साल तक दुआ करते रहे अपने बेटों के लिए, अपने लिए नहीं अपने बेटों के लिए। 20 साल के बाद जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए और कहा ये दुआ मांगो ना तो दुआ कबूल हो जाएगी। या रजा अल मुमिनीन ला तख्ता रजा अना, एक सेंटेंस, या रजा, ये पहला सेंटेंस रिपीट कर लेते, या रजा अल मुमिनीन ला तख्ता रजा अना, ए अल्लाह तो सबकी उम्मीद को पूरी करता, मेरी उम्मीद भी क्या कर दे। दूसरी दुआ मांगो, जिब्रील अलैहिस्सलाम बतला रहे ये मांगो, या गयासल मुमिनीन अगिसना, या गयासल मुमिनीन अगिसना, ए मोमिनों की फरियाद सुनने वाले, कंप्लेन सुनने वाले, हमारी अगिसना के माना हमारी कंप्लेन सुनने, हमारी परेशानी देख। दो दुआ हो गई, तीसरी दुआ या मुईन अल मुमिनीन आइन्ना, या मुईन अल मुमिनीन आइन्ना, ए मोमिनों की मदद करने वाले हमारी मदद फरमा, मोमिनों की मदद करने वाले हमारी मदद फरमा। चौथी दुआ या मुजीबत तवाबीन तुब अलैना, ए तोबा कबूल करने वाले अल्लाह हमारी तोबा कबूल फरमा। बस ये चार सेंटेंस, फौरन उनकी दुआ क्या हो गई, कबूल हो गई। ये बात रोल मानी में 13 वॉल्यूम में सफा नंबर 56 के ऊपर लिखी हुई है, समझे। एक और दुआ है, वो क्या है, हजरते बिस्र इब्न अरतात रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये दुआ मांगते सीखा, अल्लाहुम्मा अहसिन आकिबतना फिल उमूरी कुल्लिहा व अजिरना मिन खिज़्यि दुनिया व अज़ाबिल क़ब्र व अज़ाबिल आखिरा। फरमाते हैं हुजूर साहब फरमाए जो ये दुआ मांगता रहेगा वो कभी भी मुसीबत में मुब्तला नहीं होगा, मुसीबत आए उससे पहले ना उसको उठा लेगा, परेशानी आएगी नहीं उसके ऊपर। खैर अल्लाह से दुआ करो अल्लाह ताला हमें अल्लाह के सामने बार बार गिड़गिड़ाने की, अल्लाह से मांगने की तौफीक अता फरमाए। ये बहुत बड़ी नेमत है कि इंसान को दुआ मांगने की तौफीक मिल जाए, अगर दुआ मांगने की तौफीक मिल जाए तो उसका काम हो गया। बस यहीं पर बस करते हैं, अल्लाह पाक हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्म लकल हम्दु कमा अन्ता व सल्ली अला सय्यदना मुहम्मद कमा अन्ता व सल्ली अला فإنك يا حنان يا منان يا ديان يا سلطان يا قديم الإحسان يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما اللهم صل وسلم دائما ابدا حبيب اللہ ہماری پریشانیوں کو دور فرما اللہ ہماری مشکل کو آسان فرما اللہ رات میں دین میں خلوت میں جلوت میں جہاں کہیں تیری نافرمانی فرمانی کی ہے تو معاف فرما یا رجاء المؤمن لا تخطى رجاء یا غیاث المؤمن غثنا يا معين المؤمنين عينا يا محب التوابين تب علينا يا ارحم الراحمين تب علينا يا ارحم الراحمين اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام